मॉर्निंग गाइस, क्या हाल है सबके। आज संडे है यहाँ पे और बहुत अच्छा मौसम है। रिगार्डिंग इस क्लाउडी इज़ रेनिंग, ड्रिजल हो रही है, अच्छी ड्रिजल है। जस्ट डिसाइडेड कि एक राउंड मार के आते हैं, ड्राइव करके आते हैं। लेट्स सी किधर जाते हैं, नो आइडिया किधर जा रहे हैं। बढ़िया, बाहर निकलते हैं, देखते हैं कैसा लग रहा है। मौसम बहुत अच्छा है, बहुत अच्छी कूल ब्रीज है, मज़ा आ रहा है। I'll show you guys around how it looks like during the rainy day in Adelaide. Cheers. अब क्या कहेंगे?
है।